स्वागत है एवरीवन और आशा करता हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। और ये हमारे पंडित जी हैं भाई। कल आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया था कि बारिश और मौसम बहुत गंभीर हो रहा था, काम नहीं कर पाए, मसाला हमारा बना बनाया रह गया था। और बाइक से हम 15 किलोमीटर चले थे, तो बहुत ज़्यादा ठंड लगी। घर जा जाकर मतलब रजाई में पड़ गए, तबीयत अच्छी खासी मतलब ठंड लगी। पंडित जी गाड़ी चला रहे थे, इनको हमने मौका दिया बाइक चलाने का। मैं पंडित जी बताओ कि कल ठंड लगी थी नहीं? बहुत ठंड लग रही थी कल। बहुत ठंड लगी थी, धड़धड़ा रहे थे गाड़ी पे, जैसे कांप रहे हैं बहुत बुरी तरह से। और हमारे साथ लेबर थे भैया, सब सैड हो गए ठंड में। किसी ने चाय पी, किसी ने पौवा मारा। हालांकि मैं तो चाय पी लेता हूँ। दोनों चल जाती है। तो अगर वीडियो हमारी अच्छी लगे करे तो सपोर्ट करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। और ठंडी चाय पियो तो आ जाओ। ठंडे कोल्ड ड्रिंक पियो तो ले लो भाई। सपोर्ट करें मेरे चैनल को। थैंक्स।